तो गाइस ये है एक आयरन गार्ड जो डिशवॉशर के सेफ्टी के लिए, सेफ्टी पर्पस के लिए, क्योंकि आपका पानी में तो बहुत आयरन होता है। तो इसको कैसे लगाए, इसका आयरन गार्ड के साथ ये वाला पाइप आता है, इसको आप डायरेक्ट नल के साथ जोड़ दीजिएगा और इसका जो नॉब है इसमें आपका जो डिशवॉशर का जो वाल्व है वो लग जाएगा डायरेक्टली। तो लगने पर ऐसा लगेगा। तो देख लो गाइस, अगर आप लोगों के पास भी डिशवॉशर है या फिर आप लोग जो इंजीनियर्स गए हुए हो कस्टमर के घर, तो ये वाला जो आयरन गार्ड है आप ज़रूर से ज़रूर सजेस्ट करना। और जिन कस्टमर के घर डिशवॉशर है प्लीज़ वो लोग भी इसको लगाना, जिससे कि आप लोगों का आयरन ना आए और आपका डिशवॉशर भी अच्छा रहे। तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना।